दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के तट पर पाई जाने वाली गहरे समुद्र में रहने वाली ब्लॉबफिश वास्तव में एक अनोखी और पेचीदा प्राणी है। इसकी जिलेटिनस उपस्थिति मांसपेशियों और हड्डियों की कमी के कारण होती है, जिससे यह अत्यधिक दबाव के अनुकूल हो जाती है। दिलचस्प बात यह है कि यह अपने प्राकृतिक आवास में अलग तरह से दिखाई देता है, क्योंकि सतह पर लाने पर यह संकुचित हो जाता है। अपने अनाकर्षक दिखने के बावजूद ब्लॉबफिश समुद्र तल पर मैला ढोने वाले पारिस्थितिकी तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसकी अजीबोगरीब उपस्थिति ने इसे दुनिया का सबसे बदसूरत जानवर का खिताब दिलाया है।